عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كن واعيا تكن أعبد الناس وكن قانعا تكن أشكر الناس وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مؤمنا وأحسن جوار من جاورك تكن مسلما وأقل الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب أو كما قال عليه الصلاة والسلام رواه ابن ماجه بإسناد حسن كما قال المحققون. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کن ورعن تکن اعبد الناس. پانچ باتیں اس حدیث میں ارشاد فرمائی. کن ورعن, تم پرہیزگار بن جاؤ, شعار بن جاؤ, سب سے بڑے عابد رہو گے, سب سے بڑے عبادت گزار رہو گے. ورع, ورع کہتے ہیں جس چیز میں بھی گناہ کا اندیشہ ہو اس سے دور رہنا, بچتے رہنا, پرہیزگاری, تقویٰ, شک و شبہ کی چیز سے بھی بچنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہ کی کیا تعریف فرمائی؟ الاسم ما حاك في صدرك, البر ما اطمأنت به نفسك. نیکی تو وہ ہے جس سے تمہارا دل مطمئن ہو کہ یہ کام اچھا کر رہے ہیں, وہ نیکی. اور گناہ وہ ہے جو تمہارے دل میں کھٹکے. الاسم ما حاك في صدرك, اتنی عمدہ جامع تعلیم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانی ضمیر ہی ایسا بنایا ہے کہ وہ نیکی اور بدی کا فرق سمجھتا ہے, نیکی سے اطمینان نصیب ہوتا ہے. اور یہ بھی آیا ہے حدیث شریف میں کہ اذا ساءت کا سیئتک وسرتک حسنتک انت مؤمن, او اذا سرتك حسنتك فساءتك فانت مؤمن وساءتك سيئتك. کہ اگر تمہاری نیکی تمہیں خوش کر رہی ہے اور تمہاری بدی تمہیں رنجیدہ کر رہی ہے تو تم مومن ہو. تو نیکی سے اطمینان دل میں کہ ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ نے اچھا کام لے لیا ہم سے. اور برائی کرتا ہے انسان تو کھٹکتا ہے, خلجان پیدا ہوتا ہے. اور یہ ضمیر کے اچھے ہونے کی علامت. اگر کسی کا ضمیر اتنا مر جائے کہ اس کو برائی کرتے وقت بھی کوئی اختلاس پیدا نہ ہو, کوئی شک نہ ہو, کوئی کٹک نہ ہو, کوئی چبھن نہ ہو, تو پھر وہ تو مردہ ضمیر ہے. ماں لہجورن دمئی یہ دن اعلام, کہ مردہ کو آپ سوئی چباؤ یا تلوار سے کاٹ دو اس کو کیا معلوم ہوگا, مردہ ہے وہ. تو زندہ کو آپ چوٹی توڑو گے تب بھی وہ اجگ جائے گا, وہ زندہ ہے نا. تو زندہ ضمیر میں اچھا ہوتا ہے, مردہ ضمیر میں نہیں ہوتا. تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بچو گناہوں سے, برائیوں سے. کن ورعن تکن اعبد الناس, تو سب سے بڑے عبادت گزار ہو. لوگ عبادت بہت کرتے ہیں لیکن گناہوں سے نہیں بچتے ہیں, تو وہ عبادت وہ زیادہ وزنی نہیں ہوتی ہے اور عبادت میں جان نہیں ہوتی ہے, محفوظ نہیں رہتی ہے وہ عبادت. گناہ والی عبادت ہے. اور گناہ آدمی گناہ چھوڑ دے پھر فرائض بھی بڑی عبادت ہو جائے گی. فرائض بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ یہاں نجات جتنی اللہ کے فضل سے کافی ہو جائیں گے. تو سب سے بڑی عبادت یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی منہیات سے, محض حرام چیزوں سے باز رہو,
वरिअन तकुन अबदन नास वकुन कनिअन तकुन अश्कर नास। दूसरी बात फरमाई कि कनाअत पसंद बन जाओ, सबसे बड़े शुक्रगुजार हो जाओ। कनाअत क्या, जो मिला उस पर राजी रहना, अल्हम्दुलिल्लाह दाल रोटी मिल गई अल्हम्दुलिल्लाह, ये बहुत अहम बात है। आजकल ये चीज बिल्कुल अच्छा हो गई है, यानी नापैद हो गई है। आप बड़े से बड़े आदमी के पास चले जाइए, वो कहेगा ये चीज नहीं मिली है। कनात ही नहीं है लोगों के पास, सब चीजें मिली हुई है लेकिन फिर भी इत्मीनान नहीं है, वो दिल में इस्तेमाल नहीं है। अल्लाह ताला से राजी रहना, सुख रहना, ये है। तो अल्लाह ताला शुक्रगुजार में शुमार कर लेगा कि मेरा बंदा देखिए थोड़ी सी चीज पर राजी हो गया। और ये भी किसी बुजुर्ग का कौल है कि तुम अल्लाह की तरफ से जो मिला है मैसे उस पर राजी हो जाओगे तो अल्लाह तुम्हारे थोड़े से अमल पर राजी हो जाएगा। अल्लाह भी मेरा बंदा मुझसे राजी है, मैं भी इससे खुश हूँ। तो तुम शुक्रगुजार पाओगे, अल्लाह को शुक्रगुजार बंदा बहुत पसंद है। तो इससे आदमी दुनिया में भी इतना पुरसकून और पूरी इत्मीनान रहता है कि जिंदगी का मजा कनाअत से, और अल्लाह ताला की नजर में पसंदीदा है। ये तो डबल इसमें फायदे हैं, इसमें बहुत फायदे हैं। अल्लाह ताला भी खुश, इंसान भी खुश, दुनिया वाले भी खुश। लालची हो गए ना भागेंगे, अरे पता नहीं अभी जेब में देखेगा, ये मेरी जेब में देखेगा, और अल्लाह ताला भी अच्छा और चाहिए और चाहिए, और अंदर भी वो मुंह खुला रहेगा। कुत्ते की जैसी मिसाल दी है कुरान शरीफ ने, जो आदमी दुनिया तलब होता है और इल्म का ख्याल नहीं करता, दीन को छोड़ देता है, तो वो कुत्ते की जैसी है कि हाँपता रहता है, दुनिया के पीछे दौड़ता रहता है, हलाल हराम का कोई ख्याल नहीं करता। तो उसकी मिसाल कुत्ते से दी है, जो एक आलिम था उसने दुनिया तलब की थी, तो उसकी मिसाल कुत्ते जैसी हो जाती है जो कनाअत से नहीं होता है। तकुन अश्कर नास। तीसरी बात फरमाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जो तुम अपने लिए पसंद करो वही तक लोगों के लिए पसंद करो, तुम मोमिन हो जाओ। ये भी बहुत बड़ा पैमाना है, इतनी जामे नसीहत है, बस समझो दुनिया और आखिरत को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद बातों में समो दिया है। उसको कहते हैं दरिया को कूजे में बंद करते हैं। आप देखो कि लोगों के लिए आप वही पसंद करो जो अपने लिए पसंद करते हो, या तो भाई को आप अपनी जगह में रख लो या अपने आप को उसकी जगह में रख लो कि अगर मैं होता तो मैं क्या पसंद करता, वही उसके साथ मामला करो। ये है, लेकिन लोग दो नजर से अपने लिए होता है तो दूसरी बात, और दूसरे के लिए होता है तो दूसरी बात। इसी में ले लीजिए आप, एक मुकालमा सुना था हमने, एक औरत है वो अपनी बहू को तो कैसा रखती है, दबा करके, हाँ ये काम नहीं किया वो काम नहीं किया, वो फिर भी शिकवे शिकायत फिर भी, और वो अपनी बेटी के लिए अच्छा हमारी बेटी तो लाखों में है वो ये भी काम करेगी क्या, और बहू से वही ये भी तो किसी की बेटी है भाई, और तुम्हारी बहू है वो भी तो किसी की बेटी है, वही औरत अपनी बेटी के बारे में दूसरी बात करती है और बहू से कहती है वो ये नहीं करती ये नहीं, वो कहती ये करेगी वो मेरी बेटी, तुम्हारी बेटी हो तुम्हारी बहू में क्या फर्क होगा। तो वही अपने लिए पसंद करो जो तुम अपने अपने भाइयों के लिए पसंद करो जो तुम अपने लिए पसंद करो, ये बहुत बड़ा पैमाना है, बहुत बड़ी नसीहत है। और चौथी बात इरशाद फरमाई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जो तुम्हारे पड़ोस में रहे उसके साथ अच्छा बर्ताव करो, सिंह जीवार अपने पड़ोसियों के साथ उसने सलूक करो, तुम मुसलमान हो जाओ मुस्लिम करार पाओगे। पड़ोसियों का बड़ा हक बताया गया है, पड़ोसियों को आदमी बहुत सताता है ना, तो पड़ोसियों से बहुत अजियत पहुंचती है। अगर पड़ोसी अच्छा मिल गया समझो तो मजा ही मजा है,
उस मकान की कीमत बढ़ जाएगी। मकान लेना हो तो पड़ोसी जरूर देखेगा पड़ोसी अच्छा है कि नहीं, चाहे वो सभी सहूलत है, पड़ोसी ठीक नहीं है तो वो तो नहीं खाए, और पड़ोसी अच्छा है तो बहुत अच्छी वैल्यू है उसकी मकान की। तो पड़ोसियों के साथ हुस्ने सुलूक करो तो मुस्लिम हो जाओ। पड़ोसियों का इस्लाम में इतना बड़ा बताया गया है, एक औरत तहज्जुद गुजार है लेकिन पड़ोसी उसके बेचारे परेशान है तो हुजूर ने फरमाया दोजख में जाएगी अपने गुनाहों की सजा में। और एक औरत सिर्फ फराइज अमल करती है, पांच नमाजें पढ़ती है, रोजा रखती है, जकात देती है, बाकी तहज्जुद नहीं है बेचारे में, नवाफिल नहीं करती है, लेकिन पड़ोसी बिल्कुल मुतमईन है, कहो जन्नत दी, फर्ज अदा करती है काफी। तो बहरहाल पड़ोसियों का ख्याल रखना चाहिए, हदिया तोहफा देना चाहिए उनको, उम्मीद नहीं रखना चाहिए कि उन्होंने भेजा कि नहीं भेजा। और पांच नसीहत फरमाई के हंसने में मुबालगा न करो, ज्यादा ना हंसो, कम हंसो, क्योंकि ज्यादा हंसी दिल को मुर्दा कर देती है। आखिरत की फिक्र होगी तो आदमी कहते लगा के गप मारेगा तो वो आखिरत की फिक्र में रहेगा, दिल मुर्दा हो जाता है इससे। अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक देता है। بسم الله الحمد لله رب العالمين